are happening to come out with a decision, small decision, इतना decision यहाँ पे होता है, but जब काम होता है तो muscle power चाहिए, muscle power के लिए hydraulic motor है, तो यहाँ से command जाती है nerve center से, then muscle gets into action. So electronics and electricals, clear? Clear? Yes, sir. Okay. So we'll go through the slides only. We'll today talk about, we'll just go through it, run through it. The basic principle we have already discussed, that there are various kind of inputs coming to the so-called autopilot brains. And on the basis of that, it takes a decision. The decision is transmitted to the steering plat for turning the rudder starboard or port. The ship then maneuvers, starts swinging. That swing is also an input for the autopilot. When it begins to swing, at what rate it is swinging? Will it overshoot, etc., etc.? So midship karna hoga pehle. Jaise aap logon ne khud hi steering kiya tha kal. कि हमने रडर दे दिया, अभी तो इनिशियल पार्ट पे हमने किया था कि मास्टर सेड समथिंग कम टू 120, व्हेन ही सेज 120 यू लुक एट द जीरो आल्सो, 120 एक इनपुट आ गया, जीरो रीडिंग 080, 40 डिग्री डिफरेंस, वेयर इज द रडर नाउ, ऑलरेडी 10, सो प्लस 10 और रडर स्टारबोर्ड 10 और करना है, 20 पोर्ट पे चला, 20 स्टारबोर्ड पे चला जाएगा. Then you watching 20 starboard rudder, what is the response of the vessel? Yes, she is beginning to swing. When she is swinging, how fast? Very slow. कोई बात नहीं, दिए रहो, बहुत धीरे धीरे जा रही, दिए रहो, धीरे जा रही थे, अब तेज होने लगी, अरे कम करो कम करो कम करो. The brain says no, she is swinging very fast, reduce reduce, 15 degree, 10 degree. Then you are वैरी की इस रेट से तो ओवरशूट कर जाएगा, 120 नॉट पड़ेगी, मिडशिप कर दिया, अभी भी स्विंग चल रहा है मोमेंटम के चलते, और कान खड़े हो गए, ये तो ओवरशूट कर जाएगा, काउंटर रडर, ऑल दिस इज बीइंग थॉट ऑफ हियर राइट इन द हेड, करेक्ट? यस सर. The same thing happens to the autopilot. It also observes, takes inputs of similar kind. When you put it to 120, that's the master's command. Where you have to go? 120. As you put on to autopilot mode, it compares 080, 40 degree, 20 degrees of rudder. It is given. Then it watches the swing. When the swing is slow, it continues on. When it starts to swing faster, then it reduces. At one point of time, before coming to 120, it will bring it to midship. All that smartness happening through electronics. So let us go to the slides. Let me open the file first. Now that we have basically understood the principle, now we'll concentrate on the question parts, what are the concepts and what questions are asked from there. One moment. अच्छा, जो पढ़ाई हो रही है थोड़ा ज्यादा हो जाता है, कम हो जाता है, क्या है? एनी फीडबैक दैट यू वांट टू गिव? नहीं सर, ज्यादा हो जाता है सर, सीधा सीधा बताओ, एक क्वेश्चन एक आंसर बताओ, ऐसे कुछ इस तरीके का, और वी गुड लाइक दिस व्हाट वी आर डूइंग राइट नाउ? सर सही है, जो भी कर रहे हैं अभी सही है सर. सही है, यू आर फ्री टू गिव मी एनी फीडबैक. इफ यू वांट टू चेंज द स्टाइल, वी कैन डेफिनेटली अडॉप्ट टू न्यू मेथड्स, न्यू अप्रोच टू टीचिंग, नो प्रॉब्लम. सर यही बढ़िया, फ्रॉम माय साइड सही है सर, बाकी आई डोंट नो अबाउट एवरीवन. मजा आ रहा है सर, ऐसे ही सर, ठीक है, ये पढ़ा नहीं.
चलो फिर विल कंटिन्यू विद दिस ओनली वी मेक अ डिस्कशन देन वी गो ऑन टू द स्लाइड वी देन ट्राई टू अंडरस्टैंड फ्रॉम discussions what we have understood we try to see on screen whether we understand what we discussed or not is it the same thing kuch naye questions aate hain to we discuss it okay so just read through this all those that we have discussed is it the same on screen what you are reading jo aap pad rahe hain uske usse aapke dimag mein ek picture ban raha hai ki nahi chhota sa ki acha aisa hota hai aisa hota hai aisa hota hai So autopilot generally is used when course alteration is not required for long period to Sir, keep the course screen nahi aa rahi ab yes sir screen nahi aa rahi ab nahi aa rahi nahi abhi kya aa raha hai abhi bhi nahi sir अरे अब कुछ नहीं अरे नाउ व्हाट डू आई डू अच्छा कैसे आएगा मैंने शेयर तो किया ही नहीं है मैं स्क्रीन खोल के बैठ गया हूं और शेयर किया नहीं तो कहां से आएगा सॉरी मेड अ फूल ऑफ माय सेल्फ ओके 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 सॉरी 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 सही है सर ठीक है लो आई कैन नॉट शेयर आल्सो नोबडी हैज मेड मी इनटू अ मुझको प्रेजेंटर भी नहीं बनाया है रुको आई विल मेक ए कॉल रिकॉर्डिंग हो रही है कि नहीं रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग भी नहीं हो रही है रिकॉर्डिंग हो रही है रिकॉर्डिंग कहाँ हो रही है हो रही है यस सर रिकॉर्डिंग हो रही है ओके सो यू आर जॉइन्ड आई एम मेकिंग अ कॉल आई एम पुटिंग यू ऑन होल्ड All right, sharing the screen now. Okay, sir. Start. All right, so read on. So we were saying autopilot is generally used. When course alteration is not required, you need to keep the course for a long period of time. So that is one mode of operation of autopilot, course keeping mode. But modern autopilots also provide a feature for course change mode. Autopilot system can be used for course alteration also. बट उसमें रेट ऑफ टर्न वगैरह का सिनारियो होता है दैट वी विल डिस्कस लेटर
especially when we have done the rate of turn or rate of turn indicator. Uske baad hamari concepts usme jyada clear ho. So how the course is maintained? Course to steer is the course that you need to do what you have set on the course setting control. आपके पास एक नॉब होती है, नॉब को प्रेस करते हैं, टर्न करते हैं, जहां पे जिस कोर्स पे जाना है वहां पे लॉक करके छोड़ देते हैं. या आपके पास इनपुट के लिए कीपैड होगा, यू कैन इनपुट द कीपैड एंट्री व्हाट कोर्स यू वांट टू डू. स्पेशल फीचर इज रिक्वायर्ड फॉर दिस कोर्स सेटिंग कंट्रोल. The feature required is that it should not be changeable easily. ऐसा नहीं कि हाथ लग जाए और हिल जाए. There has to be a special deliberate movement or action required to change it. इसलिए उसमें lock system होता है. अगर manual है, mechanical type है, तो lock system होता है. अगर डिजिटल टाइप होगा तो कीपैड कवर या कुछ ऐसा होगा ताकि कुछ गलत बटन ना दब जाए. सो इज इट मेकिंग सेंस व्हाट यू रीडिंग राइट नाउ? सर अभी कौन सी स्लाइड्स खोल रखी है आपने? This is achieved by comparing the course to steer. Yes. Yeah. Okay. Any difference between the two means? Between what and what? It's keep heading and course to steer. Course to steer and present heading. Very good. Next. In the autopilot system itself, there is an error amplifier. जो दोनों की input comparison के बाद जो एक error voltage निकली, उसको amplify करना होता है. एम्पलीफाई मतलब बड़ा करना होता है. उस एम्पलीफायर में एक और इनपुट आती है, वो है रडर एंगल इंडिकेटर्स. अभी जैसे हमने कहा था कि 40 डिग्री का एरर वाज सीन, वी हैड टू गो टू 120. राइट नाउ 080, 40 डिग्री का डिफरेंस. So you decide I have to give the rudder 20 degrees starboard. But at that time the rudder was already at 10 starboard. So 20 jaane ke liye aur 10 hi to badhana hoga, tabhi to 20 pahunch jayenge. So you are also taking an input from the present condition of the helm. That also happens in case of autopilot. Course to steer, present course, error voltage निकल गया. उस error voltage के साथ rudder angle indicator का भी value add करते हैं और फिर final एक output बनती है जो steering flat पे भेजा जाता है कि अब और यहां से आगे क्या करना. So error amplifier से via telemotors the command is transmitted to the steering flat. स्टीयरिंग फ्लैट में पूरा स्टीयरिंग का सिस्टम होता है बड़ा. आपने शायद विजिट किया होगा स्टीयरिंग फ्लैट, इमरजेंसी स्टीयरिंग की ट्रेनिंग ली होगी आपने. आपने देखा होगा वहां पे बड़ा सा प्लांट होता है फॉर स्टीयरिंग द वेसल. ह्यूज रैम इज देयर दैट मूव्स लेफ्ट एंड राइट. अलोंग विद दैट the rudder also moves. All those movements of the ram is done using hydraulics.
Hydraulics is basically pumping liquid into a chamber. तो चैम्बर का एक पिस्टन जो है वो मूव करता है. हाइड्रोलिक्स आप अलग से पढ़ेंगे. यहां तक क्लियर? यस सर. रीड ऑन. टेलीमोटर हैज टू यूनिट्स, ट्रांसमीटर एंड रिसीवर. When the ship finally comes to 120 or whatever course to steer, then the difference between the two is zero. Current heading be 120, course to steer also 120. Error voltage is zero. The rudder is at midship. The course is now being maintained. Rudder to aa gaya 00 pe. जहाज 120 पे जा भी रही है. जहाज 120 पे जा भी रही है. बट यहां से यह हो सकता है कि जहाज थोड़ा सा इधर को डेविएट करे, थोड़ा इधर को डेविएट करे. जैसे डेविएशन शुरू होगी फिर से एरर वोल्टेज डेवलप होगा, फिर से ऑटो पायलट एक्ट करेगा, फिर से एरर वोल्टेज के चलते rudder will be operated this side or this side, and then it will try to bring the vessel again on 120. So ye process continuous chalta rehta hai. Jab tak wo 120 pe hai tab to theek, jaise hi hilna shuru hua to usko wapas lane ki koshish karta hai. Now tell me from your experience, आप स्टीयर कर रहे हैं 120 पे चल रही है जहाज, आपने चेक किया हेडिंग चेंज हुई 01 1 2 1, एक डिग्री का डिफरेंस आया, आप इमीडिएटली रडर देना शुरू कर देंगे क्या? इमीडिएट रडर दे देंगे क्या? नो सर. कि एक दो डिग्री जब थोड़ा सा दूर होगा तब देना शुरू करते हैं. क्या आइडिया है? अगर डिफरेंस है तो डिफरेंस बताइए कि नहीं सर आप गलत बोल रहे हो, ऐसे करते हैं नॉर्मली. सर डिपेंड करता है कि हम ओपन सी में या कोस्टल वाटर्स में. वेरी गुड. अगर जा रहे हैं सर तो फिर एक डिग्री के में हम लोग को काउंटर करना पड़ता है. वेरी गुड. अगर एक डिग्री चैनल में है कंफाइंड वाटर्स में तो एक डिग्री इज वैल्यूएबल इनपुट और उसको करेक्ट करना चाहिए. वेरी गुड. अगर ओपन सी में चल रहे हैं तो और बैड वेदर है तो अगर बैड वेदर में चल रहे हैं तो जहाज का हेडिंग जो है वो थोड़ा इधर थोड़ा इधर, नो मैटर व्हाट यू डू इट कीप्स ऑन हैपनिंग लाइक दिस. इसको जो चेंज हो रही है हेडिंग इसको बोलते हैं याव. चेंजिंग हेडिंग ऑफ द शिप इज याव. व्हाट एवर रडर यू गिव इट कीप्स ऑन शिफ्टिंग बिटवीन दिस एंड दिस. राइट होता है ना? यस सर. यस सर. तो इतना जब चेंज हो तो रडर देने की जरूरत नहीं लगती है. लगता है कि छोड़ दो यार रडर मत दो, इतना वापस अभी गया है वापस आ जाएगा. वेव्स है वही पटक के इसको वापस लेके आएगा, फिर इस तरफ को भी जाएगा, फिर वापस भी आएगा. सो ड्यूरिंग दिस टाइम वी डोंट ऑपरेट इट डिपेंडिंग ऑन द वेदर कंडीशन. वेरी गुड पॉइंट दैट इन चैनल दैट 1 degree डेविएशन 2 degree डेविएशन वी वॉन्ट टू करेक्ट. But out at sea, it may not be necessary to correct it immediately, especially agar weather thoda sa gadbad hai to. So ye depends wala situation is also possible with autopilot. Autopilot also has modes of operation. Ek to course keeping ho gaya,
बट कोर स्किपिंग मोड में भी एक इकोनॉमी मोड होती है और एक कन्फाइंड मोड होता है. दिखाया आपने कभी? यस सर. तो इकोनॉमी मोड है जो यहाँ पे इतने दूर में इसको ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करता, रडर नहीं चलता, थोड़ा बहुत इधर उधर हो तो कोई बात नहीं, चलने दो. लेकिन कन्फाइंड मोड में वो टाइट फोर्स रखना चाहता है, थोड़ा भी डेविएशन होगा तो उसको पकड़ने की कोशिश करेगा. दिस इज जनरल डिस्कशन ओनली. तो बड़े सारे फीचर्स होते हैं. वी विल नाउ कीप इट सिंपल टू द पॉइंट दैट इज जनरली डिस्कस्ड और आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन. सो जब एरर वोल्टेज जीरो है तो शिप रडर मिडशिप पे आ जाता है. द कोर्स इज मेंटेन्ड सो टू से. सो इन दिस इट वुड सी इट वुड अपियर द प्रेजेंट थ्योरी दैट वी हैव डिस्कस्ड कि कोर्स टू स्टीयर और प्रेजेंट कोर्स के बीच में डिफरेंस है तो रडर अप्लाई हो रहा है. जो थ्योरी हमने देखी स्क्रीन पे. बट जो डिस्कशन हम कर रहे हैं इसमें बड़े सारे कंडीशंस आ रहे हैं. बैड वेदर में कंट्रोल नहीं करना ज्यादा, थोड़ा बहुत प्लस माइनस है तो जाने दो. कन्फाइंड वाटर्स में कंट्रोल करना है तो डिफरेंस अगर हुआ तो इमीडिएटली रडर अप्लाई करो. अगर मान लीजिए कि शिप इज गोइंग ऑन दिस कोर्स लेट अस से 000, दैट 000 इज कोर्स टू स्टीयर और जहाज जाती है 002. तब तो रडर अप्लाई हो जाएगा. अब 002 से जब वापस आया तो स्विंगिंग तो शुरू हो गई हुई जहाज की, जहाज इस तरफ को जाना शुरू किया होगा. जब 00 पे आएगा तब हम 00 पे उसको रडर मिडशिप करेंगे तो स्विंग करके इधर चला जाएगा या नहीं. अगर मैंने हेल्म मिडशिप तब किया जब कोर्स टू स्टीयर और प्रेजेंट कोर्स एक हो गए, तब तो ओवरशूट करने के चांसेस हैं या नहीं? यस सर. यस सर है. मतलब नॉर्मली हम लोग मिडशिप कर देते हैं कोर्स पहुंचने से पहले, इज दैट राइट? यस सर. यस सर. और काउंटर का भी तैयारी रखते हैं कि अगर ओवरशूट करने वाला होगा तो तैयारी कर, मतलब काउंटर दे देंगे. सही? यस सर. सो द थ्योरी दैट वी वर टॉकिंग अबाउट कि दोनों के बीच में डिफरेंस होता है तो रडर अप्लाई होता है, दोनों के बीच का डिफरेंस नहीं होता तो जीरो हो जाता है रडर. बट इट इज नॉट एज सिंपल एज दिस. देयर हैज टू बी स्मार्ट थिंकिंग डन बाय द ऑटो पायलट सिस्टम. सो दिस कंट्रोल ऑफ द हेल्म और कंट्रोल ऑफ द शिप्स हेडिंग is done by the autopilot in different stages or different methods are applied. जो अभी हमने बात किया था वो proportional kind of control था. जितना difference उतना rudder, कम difference कम rudder, ज्यादा difference ज्यादा rudder. 40 degree का difference तो 20 दिया, 20 degree का difference तो 10 दिया, 5 degrees का तो 2.5 rudder दिया, 2 डिग्री का डिफरेंस तो 1 रडर दिया, 1 डिग्री रडर दिया, 00 हुई तो 0 कर दिया, ऐसे तो शूट कर जाएगा, ओवरशूट कर जाएगा. सो द ऑटो पायलट सिस्टम हैज स्टेजेस ऑफ ऑपरेशन, व्हाट वी कॉल पीआईडी सिस्टम. पीआईडी स्टैंड्स फॉर प्रोपोर्शनल कंट्रोल, डेरिवेटिव कंट्रोल एंड इंटीग्रल कंट्रोल.
तीन तरीके के कंट्रोल सिस्टम होते हैं। देर आर थ्री स्टेजेस ऑफ कंट्रोल। ट्राई टू थिंक योरसेल्फ एट द हेल्म स्टीयरिंग। अगेन टेकिंग दैट एग्जाम्पल, द मोमेंट यू हियर कम टू 120, आपने रडर देखा, सॉरी कंपास देखा, 080, 40 डिग्री का डिफरेंस है, आपने मैक्सिमम रडर दे दिया। रिमेंबर आपने 20 दिया है, मैक्सिमम आप 20 देते हैं, 25 देते हैं, देयर इज हार्ड पोर्ट, हार्ड स्टारबोर्ड की लिमिट होती है या नहीं? यस सर, होती है या नहीं? कितनी लिमिट होती है? हार्ड पोर्ट हार्ड स्टारबोर्ड देते हैं तो क्या होता है, कितना देते हैं आप? 35 डिग्री, 35। लेकिन उसमें तो रीडिंग 40-45 तक होती है ना? यस सर। तो 35 तक क्यों दिया? ऐसा क्यों सर? 35 इसलिए देते हैं ताकि 40 मैक्सिमम देंगे तो रडर स्ट्रक होने के चांसेस होते हैं सर। ओके, मतलब कैप्टन ने कह रखा है कि मैं जब हार्ड पावर पोर्ट स्टारबोर्ड बोलूं तो 35 से ऊपर नहीं जाने का, राइट? यस सर। आप ऑटो पायलट को भी बोल सकते हैं कि मैं हार्ड पोर्ट बोलूं हार्ड स्टारबोर्ड बोलूं तो 20 से ऊपर नहीं जाने का, 25 से ऊपर नहीं जाने का। ऑटो पायलट को आप कमांड दे सकते हैं, मैक्सिमम लिमिट ऑफ योर रडर इज दिस, तो सेटिंग आप कर सकते हैं उस। तो व्हेन द रडर इज सपोज टू बी गोइंग एक्सट्रीम, तो इट विल नेवर ओवरशूट दैट लिमिट। चलो, बहुत सारी चीजें हम कंफ्यूज कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। सो पहला प्रोपोर्शनल कंट्रोल, विल कीप इट सिंपल। प्रोपोर्शनल कंट्रोल, जितना डिफरेंस उतना रडर, या प्रोपोर्शन में। लेकिन अगर हमने रडर दिया और रडर दिए रखा जब तक कि वो 0-0 नहीं होती, तो ओवरशूट डेफिनेटली करेगा, तो सिर्फ प्रोपोर्शनल कंट्रोल से काम नहीं होता। इनिशियल तो रडर दे दिया, जहाज जब स्विंग करने लगती है तो नाउ देयर इज अनदर पार्ट ऑफ द ऑटो पायलट सिस्टम कॉल्ड डेरिवेटिव कंट्रोल। ये चेक करता है एट व्हाट रेट द शिप इज स्विंगिंग, एट व्हाट रेट शी इज कमिंग टुवर्ड्स द कोर्स और गेटिंग अवे फ्रॉम द कोर्स। इस स्विंग के बेसिस पे द सिस्टम विल डिसाइड व्हेन टू ब्रिंग द रडर टू जीरो। इट विल ब्रिंग टू द रडर टू जीरो मिडशिप इवन बिफोर कमिंग टू द सेट कोर्स, पहले ही वो मिडशिप कर देगा। एस्टिमेटिंग दैट विथ द करेंट मोमेंटम ऑफ स्विंग, ये जहाज 120 पे जाके सेटल हो जाना चाहिए। इफ नॉट देन इट विल ऑल्सो प्रिपेयर टू गिव काउंटर रडर इफ इट ऑब्जर्व दैट दिस रेट ऑफ स्विंग विल ओवरशूट द वेसल मोर देन 120, then it will apply counter rudder also. So initially proportional control action में आता है। proportional control के बाद जब swinging शुरू होती है तो derivative control kicks in, proportional control को पीछे कर देता है, खुद सामने आ जाता है और derivative control takes the charge. Now derivative control will command the rudder. Rudder will be brought to 0-0 even before the ship is coming to 120, the course to steer. 10 degree, 5 degree, 15 degree पहले ही वो 0-0 पे ले आएगा, midship ले आएगा rudder को. Why? Because with the rate the ship is swinging, यहां से अगला 15 डिग्री वो स्विंग के साथ ही चला जाएगा, मोमेंटम के साथ चला जाएगा।
सो पहले डेरिवेटिव कंट्रोल एक्शन में आती है, जब जहाज स्विंग होना शुरू होता है तो डेरिवेटिव कंट्रोल, सॉरी पहला मैंने क्या, प्रोपोर्शनल कंट्रोल पहले आता है, फिर जब स्विंगिंग शुरू हो जाती है तो डेरिवेटिव कंट्रोल सामने आ जाता है एंड इट ट्राइज टू स्टेबलाइज द वेसल ऑन सेट कोर्स। तो ये इंटीग्रल कंट्रोल क्या है? इंटीग्रल कंट्रोल इज अबाउट द शिप्स डायनामिक्स। यू मस्ट हैव रेड अबाउट ट्रांसवर्स थ्रस्ट, पढ़ा है आपने? यस सर। यस सर। व्हाट हैपेंस इन ट्रांसवर्स थ्रस्ट? प्रोपेलर के कंस्ट्रक्शन के चलते the stern of the vessel keeps on moving to one side depending on the type of propeller, so it is possible that the ship keeps on going to port again and again. Aap seedha kijiye fir se chali jati hai, fir seedha kijiye fir chali jati hai, so there is a tendency of the ship to keep on going to one side because of propeller motion. This could also be because of winds or currents that the ship is changing heading again and again. So is case mein kya hota hai, since the vessel is going to port again and again, to us tendency ko neutralize karne ke liye there is a permanent rudder applied to starboard. This permanent rudder tries to keep the vessel to this side. The propeller is trying to bring the vessel to port side. Dono agar equal and opposite forces lag gaye to jahaz ka kya hoga? Steady course kya hoga? Course pe chalega sir. Seedhe course pe chalega. So integral control is about this permanent help that will. The integral control will apply a permanent rudder to neutralize the effects of wind or transverse effect or the vessel's tendency to go to one side for any reason. In this case, this particular reading will become 0-0 for the mid for the rudder. Ab 5 degree idhar ko aur 5 degree idhar ko will be measured from this only. So right now looks like to me 5 degree starboard. Right now what is looking? The rudder? Shall we say that it is at 5 degree starboard right now? The rudder is at 5 degrees starboard right now. Is it okay? Yes, sir. So 5 degrees starboard jana hoga, to wo actually 10 degrees starboard pe jayega. Aur 5 degree port jana hoga, to wo midship pe aayega. That means this is acting as the midship. Permanent rudder jab dete hain, तो जहां पे परमानेंट रडर है विच इज बेसिकली कीपिंग द वेसल ऑन स्ट्रेट कोर्स। स्ट्रेट कोर्स कब चलती है? जब जहाज मिडशिप है, मतलब रडर मिडशिप है, तो यही मिडशिप हो जाता है उसके लिए और सारे जो मेजरमेंट्स हैं ऑफ रडर एंगल विल बी स्टार्टिंग फ्रॉम हेयर ओनली। 5 डिग्री स्टारबोर्ड विल बी 10 डिग्री स्टारबोर्ड, 5 डिग्री पोर्ट विल बी 0 डिग्री। So if we had the proportional control, if the course to be done was like this 090, jahaz ek bar idhar se aayega, overshoot karke idhar ko chala jayega, fir idhar ko jayega, fir idhar ko jayega, aisa snaky movement chalta rahega, sirf proportional control hoti to bar bar overshoot, bar bar overshoot.
if we have the derivative control along with proportional control, the ship will be like this, and then finally she will set on the course. Sorry, not like this. Then she will settle down like this. यहीं पे कहीं पे मिडशिप कर देगा. कोर्स अभी इधर को है, यहीं पे मिडशिप कर दिया. आगे चलते हुए स्विंग के चलते यहां तक आएगी और जहाज पैरेलल कोर्स पे सेट हो जाएगी. यस सर. हां जी, कुछ कहा किसी ने? ओके, सो दिस इज द फंक्शन ऑफ और रिजल्ट ऑफ डेरिवेटिव कंट्रोल. When we have all the three controls, then the ship will come and settle down on the set course like this. Remember, proportional control only, the ship keeps on going to starboard port of the track. हमेशा swing करके बाहर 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 होता रहता है. अगर derivative control है तो बाहर हुआ और आकर के उसको सेटल कर देता है कोर्स पे, पैरेलल कोर्स पे आ जाती है डेरिवेटिव कंट्रोल. व्हेन ऑल द थ्री कंट्रोल्स आर देयर, शी विल कम लाइक दिस, शी विल सेटल डाउन ऑन द सेट कोर्स. सो नाउ हियर इज द ब्लॉक डायग्राम ऑफ एन ऑटोपायलट सिस्टम. Whatever theory we have talked about can be seen in the block diagram. We start with a comparator. There is a comparator. मतलब ये comparison करता है. किसको किसको करता है comparison? क्या क्या input है इसमें? Set course and zero heading. जायरो कोर्स एंड कोर्स टू स्टीयर. जो हमने सेट किया है कोर्स, दैट इज द कोर्स टू स्टीयर. मतलब यहाँ पे 120 होगी, यहाँ 080 होगी. कंपैरिजन कहाँ होगा, किसमें होगा? कंपैरेटर. ये कंपैरेटर जो है, इट इज नॉट एन स्ट्रेट फॉर कंपैरिजन. देयर आर मॉड्यूल्स ऑफ यू नो making the comparison. Those modules are basically integrator and differentiator. ये proportional derivative control नहीं है, ये दूसरा है, which is basically taking part in comparison of the two inputs only. So comparator is coming out with different values, and finally it is coming to the next stage, which is summing amplifier. Sare inputs ko sum karke values are coming into one place, which is summing amplifier. Yahan pe sare inputs sum up karte hain. Then we have a final output coming, which is error. Then we have the final error. This error is also getting input from rudder angle indicator. RA is for rudder angle. इन सब के कंबाइंड इफेक्ट से एक फाइनल आउटपुट बनती है, विच इज सेंड टू द स्टीयरिंग प्लेटफॉर्म यूजिंग द टेलीमोटर्स, ट्रांसमीटर एंड रिसीवर. देन द कमांड हैज रीच्ड द स्टीयरिंग फ्लैट, द स्टीयरिंग गियर इज ऑपरेटेड, द रडर इज सेंड पोर्ट और स्टारबोर्ड डिपेंडिंग ऑन द कमांड. The rudder moves
the rudder angle indicator moves and the feedback is still being received. Continuous process hai ye. जहां पे भी रडर होगा उसका इनपुट यहां पे और उसका इनपुट फिर यहां पे. हाउ इट इज गोइंग थ्रू द मैकेनिकल फीडबैक सिस्टम. सो आर वी गुड? ब्लॉक डायग्राम ऑफ ऑटो पायलट सिस्टम. एरर एम्पलीफायर के बारे में. कम अगेन. ये है ना सर एरर, उसके बाद में सर एरर क्या चीज है? उसके बाद में लिखा ना टीएमआर ब्रेक है. नहीं आवाज साफ है बेटा, फिर से बोलो एक बार, माइक्रोफोन नजदीक करके बोलो. सर ये टीएमआर और टीएमटी पूछ रहे क्या है? टेलीमोटर रे भाई, टेलीमोटर ट्रांसमीटर, टेलीमोटर रिसीवर. बताया ना कितने टेलीमोटर के बारे में बात किया कि नहीं हमने? यस सर. टेलीमोटर के बारे में हमने बात किया था ना. टेलीमोटर क्या करता है सर? सिग्नल भेजता है ऊपर ऑटो पायलट से नीचे स्टीयरिंग. हाँ, कमांड जो नीचे जानी है, जो नीचे का रडर को ऑपरेट करना है, तो यहाँ ब्रिज की सिग्नल नीचे जानी चाहिए ना. ऑटो पायलट जो सिस्टम लगा वो ब्रिज में लगा है, वहां पे सब कैलकुलेशन हो रही है, वहां पे दिमाग काम कर रहा है, तो स्टीयरिंग फ्लैट पे कमांड जानी तो चाहिए ना. कैसे जाएगा? कैसे जाएगा? कैसे जाएगा? टेलीमोटर से जो ब्रिज पे, टेलीमोटर से जाएगा. तो एक ब्रिज में लगी होती है, दूसरा स्टीयरिंग फ्लैट में लगा होता है. जो ब्रिज में उसको ट्रांसमीटर बोलते हैं, जो स्टीयरिंग फ्लैट पे लगा है उसको बोलते हैं रिसीवर टेलीमोटर. भाई आपने ब्रिज में यहां पे आपने स्टीयरिंग घुमाया, पोर्ट स्टारबोर्ड किया, तो रडर यहां ऑपरेट होना चाहिए कि नहीं? आप यहां पे हो और आपने रडर ऑपरेट किया है, स्टीयरिंग दिया, व्हील दिया, तो यहां से नीचे आएगी कि नहीं कमांड? तभी तो ये मूव करेगा ना इधर को इधर को. हाँ जी, तो आपकी कमांड नीचे कैसे पहुंच रही है? वो टेलीमोटर से पहुंच रही है. एक टेलीमोटर स्टीयरिंग फ्लैट में लगा होता है जिसको ट्रांसमीटर बोलते हैं, एक लगी होती है टेलीमोटर स्टीयरिंग फ्लैट में जिसको रिसीवर बोलते हैं. तो यहां की कमांड जो है, ऊपर की कमांड, वो नीचे तक पहुंचती है स्टीयरिंग तक वाया टेलीमोटर्स. Understood? Yes, sir. Clear हो गया या नहीं हो गया? नहीं हो गया तो फिर से पूछो, फिर से बताऊंगा, कोई इशू नहीं. हो गया सर, हो गया. Righto, very good. So what I would want you to do is make the block diagram in your notebooks. This is an important diagram in autopilot system. एक तो block diagram होगी, दूसरा इसके साथ जो तीनों controls हैं, तीनों control units हैं, proportional, derivative and integral, ये भी बहुत important है. So make this diagram. And when you are done, let me know.
एक्सक्यूज मी सर. यस गो अहेड सर. ये समझ में नहीं आया, ये जो इसमें ब्लॉक डायग्राम है इसमें कंपैरेटर से सीधा जो लाइन डायग्राम है वो भी जा रहा है समिंग ऐप में और इसके इंटीग्रेटर डिफरेंशिएटर के थ्रू भी जा रहा है, तो ये कैसे है? ये कॉम्प्लिकेटेड है सिस्टम. ये बेसिकली जो कंपैरिजन होती है ना, तो बहुत सारे इनपुट्स वगैरह को ये करते हैं. हाउ द चेंज रेट ऑफ, अगर यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, सॉरी अगर यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, ओए है क्या होता है ये, तो ये कंपैरिजन में चेंज भी हो रहा होगा. जहाज का हेडिंग चेंज हो रहा है, कोर सेटिंग के नजदीक जा रहा है, उससे दूर जा रहा है, तो रन टाइम पे इसकी वैल्यूज बदलती रहती है. किस तरीके से बदल रही है, धीरे धीरे बदल रही है, तेज बदल रही है, ज्यादा हो रहा है, कम हो रहा है, ऑल दोज थिंग्स आर डन थ्रू दिस. तो ये कभी कभार तो डायरेक्ट होती है, कभी इसके थ्रू होती है, कभी इसके थ्रू, कभी सबका कॉम्पोजिट ये है. उतना डिटेल में हम ना जा रहे इसमें, जस्ट टू नो दैट कंपैरिजन इज डन, व्हाटएवर द डिफरेंस इट इज गोइंग इनटू समिंग एम्पलीफायर, वहां पे एरर वोल्टेज डेवलप होती है, उसको फाइनली एरर एम्पलीफायर में डालते हैं, वहां एक और इनपुट जाती है. सो दिस कंपैरिजन इज नॉट डायरेक्ट कंपैरिजन, ये तो हम बात बात में बोल रहे हैं, बट इट इज नॉट सो इजी. इसका अपना एल्गोरिथम होता है, इन व्हाट मैनर दिस कंपैरिजन इज डन. रिमेंबर कि डिफरेंशिएटर जो है, सॉरी डेरिवेटिव कंट्रोल है, इट इज वॉचिंग द रेट ऑफ स्विंग. तो करंट जो है, करंट डिफरेंस वो 40 डिग्री का, लेकिन अगले 2 सेकंड के बाद 0.1 डिग्री चेंज हो गया, 2 सेकंड बाद 0.2, 0.3, 0.5, 1 डिग्री, 2 डिग्री, ये करंट कांस्टेंट चेंज हो रहा है ना. कांस्टेंट चेंज हो रहा है ना. यस सर. सो ऑल दोज आर केटर्ड टू बाय द इंटीग्रेटर एंड डिफरेंशिएटर. अगर कैलकुलस ध्यान हो तो इंटीग्रेटर इज बेसिकली छोटे छोटे वैल्यू को मिला के बड़ा करते हैं, डिफरेंशिएटर बड़े वैल्यू को टुकड़े टुकड़े करके छोटा वैल्यू निकालते हैं. तो बेसिकली ये है कि छोटे छोटे वैल्यू जो चेंज हो रहे हैं उससे ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम व्हाट इज द रेट ऑफ स्विंग दैट कैन बी कैलकुलेटेड, कि एक मिनट में कितना चेंज होगा. और अगर अभी इतना है और इतना इतना धीरे हो रहा है तो छोटे टाइम में कितना चेंज होगा. ऑल दैट इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड एक्चुअली. वी शुड नॉट बी बॉदरिंग आवरसेल्फ विद दैट. जनरल प्रिंसिपल वी हैव टू नो दैट इज मोर देन एनफ. ठीक है. यस सर. हाँ these things are designed by you know brilliant minds of the industry. kitne sari cheeze hoti hain, kitne developments hote hain, kitne tarike lagte hain, to hota to complicated hi hai. hum to usko do line mein simple bol rahe hain, compare kar liya, aise thodi comparison ho jati hai, bahut sari cheeze hoti hai usme. excuse me sir. boliye सर. और ये जो टेलीमोटर है वो एक ट्रांसमीटर का और एक रिसीवर का. हाँ तो बस यही पूछना. हाँ टेलीमोटर टीएमटी इज टेलीमोटर ट्रांसमीटर, टीएमआर इज टेलीमोटर रिसीवर. दो तीन बार हम कह चुके ट्रांसमीटर इज इन द ब्रिज, रिसीवर इज इन द स्टीयरिंग प्लेट. सर एएमपी क्या है, समिंग एएमपी कौन सा सर? समिंग एएमपी, एएमपी क्या है? एम्पलीफायर, एम्पलीफायर, समिंग एम्पलीफायर, एरर एम्पलीफायर, आरएफ एम्पलीफायर, एएफ एम्पलीफायर, ऑडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर, रेडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर. एम्पलीफायर इज बेसिकली एन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस. अगर हमारे पास एक एम्पलीफायर है
तो हम उसमें छोटे सिग्नल को डालें तो उसमें से हम बड़ा सिग्नल कर सकते हैं। जो चीज यही है उसी को हम बड़ा करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक रेडियो सिस्टम है, एफएम रेडियो बज रही है, एफएम रेडियो बज रही है, इसको एफएम लिखते हैं। आपके पास एक वॉल्यूम कंट्रोल होता है कि नहीं? वॉल्यूम कंट्रोल, यस सर। तो वॉल्यूम कंट्रोल क्या है? वॉल्यूम कंट्रोल का दूसरा नाम है एएफ एम्पलीफायर। क्या करते हैं, इसमें साउंड सिग्नल जा रही है, आप गाना सुन रहे हैं, आवाज आ रही है स्पीकर से, आपने इसको बढ़ाया तो एम्पलीफायर का सिग्नल तेज हो जाएगा, आपको ज्यादा आवाज सुनाई पड़ती है, ठीक है ना। टू एम्पलीफाई इज टू इंक्रीज द एम्पलीट्यूड। इसमें इस सिग्नल में एम्पलीट्यूड इज दिस मच मैक्सिमम डेविएशन, जीरो लाइन से मैक्सिमम इज द एम्पलीट्यूड। जब हम इसको एम्पलीफायर में डालते हैं तो हम एम्पलीट्यूड बड़ा कर देते हैं। अब जो पहले इतनी एम्पलीट्यूड थी अब इतनी हो गई, ठीक है? यस सर। तो ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है या इलेक्ट्रिकल डिवाइस है? इलेक्ट्रॉनिक सर। वेरी गुड, वेल डन, ठीक है, इट इज ऑल इलेक्ट्रॉनिक्स। क्योंकि हमने यहाँ की सिग्नल ली, नीचे बैटरी से पावर लिया और उस पावर को इनके साथ जोड़ करके इसमें कन्वर्ट कर दिया। बैटरी खत्म हो जाएगी लेकिन साउंड हमारी तेज चलती रहेगी, तो बैटरी का डीसी को कन्वर्ट कर दिया हमने एसी में। चलो सब कोई बात नहीं, उसको छोड़ दो। Tell me when you are finished. Ho gaya sir. By the way, what is the time now? 16:42. Okay. Ho hi gaya time. So we stop it here. When we come tomorrow, in the next class, we talk about the proportional control, the derivative control. Generally, हमने बात किया है, but we talk about the mind of the autopilot, कि उसका दिमाग कैसे चलता है. There are three steps. One is proportional control, जो कि initially काम शुरू करता है, लेकिन जब जहाज स्विंग होने लगती है तो डेरिवेटिव कंट्रोल एक्शन में आता है और जहाज को इट ट्राइज टू सेट ऑन द गिवन कोर्स। इंटीग्रल कंट्रोल के भी बारे में बात किया। सो दिस पी आई डी, पी फॉर प्रोपोर्शनल, डी फॉर डेरिवेटिव, आई फॉर इंटीग्रल, ये तीनों मिलके ऑटो पायलट का माइंड बनाते हैं। लेकिन रिमेम्बर कि इफ यू आर स्टीयरिंग, ये माइंड आपका तो काम कर रहा है, बट कैप्टन ने कह रखा है कि नेवर गिव हेल्म मोर देन 25 डिग्री, तो आपको उसी लिमिट में काम करना पड़ता है। आपका माइंड तो काम कर रहा है लेकिन
मास्टर के उस कंट्रोल के भीतर काम करना पड़ रहा है। अगर वेदर खराब है तो आपकी स्टीयरिंग का स्टाइल बदलता है, अगर वेदर अच्छा है तो आपके स्टाइल आपका स्टाइल बदल जाता है, अगर वेसल लोडेड है, स्पीड कम ज्यादा है, तो सब केस में आपका स्टाइल ऑफ स्टीयरिंग बदल जा रहा है। इज दैट राइट? यस सर, इसीलिए सर हम ऑटो पायलट में भी वेदर लिमिट सेट करते हैं सर। एग्जैक्टली। अगर ऑटो पायलट फिर भी यूज कर रहे हैं तो उसको नए क्राइटेरियाज के हिसाब से सेट करना पड़ेगा। इफ द वेसल इज लोडेड तो ऑटो पायलट का बिहेवियर अलग होना चाहिए, लोडेड कंडीशन के लिए उसकी सेटिंग करनी पड़ेगी, रडर लिमिट बढ़ाना पड़ेगा, परमानेंट हेल्प वगैरह की सिचुएशन देनी पड़ेगी, काउंटर रडर कितना देंगे उसकी लिमिट बतानी पड़ेगी कि यू कैन गिव दिस मच। इफ द शिप इज लाइट तो स्टाइल बदल जाएगी, ऑटो पायलट की सेटिंग बदलनी पड़ेगी। कौन बदलेगा? नेविगेटर, द यूजर, आप बदली करेंगे। तो देयर आर सम कंट्रोल्स प्रोवाइडेड इन द ऑटो पायलट फॉर यू, यू हैव टू सेट इट फॉर करेक्ट स्टीयरिंग फॉर द गिवन कंडीशन ऑफ द शिप। स्लो स्पीड पे कोई सेटिंग, लोडेड, बैलास्ट, स्लो, हाई, गुड वेदर, बैड वेदर, सबके लिए सेटिंग्स जो है वो थोड़ी थोड़ी अलग अलग होती है। यू शुड नो कि किस वेदर में कैसे किस कंडीशन में क्या क्या सेटिंग्स होनी चाहिए। वील टॉक अबाउट ऑल दो सेटिंग्स ऑल्सो। बेसिकली वॉट वील टॉक अबाउट इज वॉट आर द कंट्रोल्स अवेलेबल ऑन द ऑटो पायलट सिस्टम। तो एक यूजर कंट्रोल्स है और एक कंट्रोल यूनिट है और कंट्रोल सिस्टम। कंट्रोल सिस्टम या कंट्रोल यूनिट मतलब क्या? PID। कंट्रोल्स ऑन द ऑटो पायलट व्हाट? आपके पास कंट्रोल ऑन द ऑटो पायलट मीन्स व्हाट? एक कंट्रोल यहां, एक यहां, एक यहां, एक यहां, ये कंट्रोल्स प्रोवाइडेड हैं विच The user can change it. So that will be user controls. ये गलती हर सेकेंड मेट वाले without fail हर batch में करते हैं. Now I have come to believe that I can't do anything about it. क्योंकि हर class में मैं इसको कम से कम 5, 7, 8 बार बताता हूं इस चीज को कि देयर इज वन थिंग कॉल्ड कंट्रोल यूनिट विच इज अबाउट PID सिस्टम एंड देयर इज अनदर थिंग कॉल्ड कंट्रोल्स ऑफ द autopilot. These are two different things. Control unit is all about PID. Controls of the autopilot is all about control, rudder limit, rudder control, permanent helm, counter rudder, lighting, speed control, etc., etc. ठीक है, सो ये दोनों अलग अलग चीजें हैं, विल टॉक अबाउट इट इन द नेक्स्ट क्लास। ठीक है सर, एक बार डायग्राम दिखाएंगे सर प्लीज। डायग्राम ओके, डायग्राम ओके, ठीक है। सो
officially the class is now broken. We'll continue with this. जिनको चाहिए उनके लिए ये ऑन है. अदरवाइज पीपल हु हैव फिनिश्ड, अदरवाइज पीपल हु हैव फिनिश्ड कैन लीव द क्लास. हैव अ ग्रेट डे, हैव नाइस वीकेंड. बाय बाय. बाय बाय सर. थैंक यू सर. बाय बाय. अपना फीडबैक आ रहा है. हाँ, फीडबैक का क्या? फीडबैक वाला एरो आ रहा है सर. ये सीधा जो रडर इंडिकेटर से सर हमने एरर एम्पलीफायर को दे रखा है, तो ये वापस रडर इंडिकेटर में भी आएगा क्योंकि सर हमने इसका एरो तो ऊपर ही कर रखा है. अच्छा, ओके, ऑलराइट. मान लीजिए आप ब्रिज में खड़े हैं, तो ब्रिज में सामने शीशे लगे होंगे, आप यहाँ पे स्टीयरिंग फ्लैट पे खड़े हैं और सामने आपके स्टीयरिंग का कंसोल है, आप स्टीयरिंग कर रहे हैं, ठीक है. आप जब ऊपर में यहाँ पे देखते हैं तो रडर एंगल दिखाता है? यस सर. ऊपर में एक डायल सी लगी होती है, उसमें रडर एंगल दिखाता है? यस सर. तो वो मैकेनिकल फीडबैक यहां से जा रहा है. जो नीचे में रडर है जहाज के, इसका मैकेनिकल फीडबैक इज गोइंग इनटू रडर एंगल इंडिकेटर इन द ब्रिज, और इसी रडर एंगल का इनपुट जा रहा है आपके ऑटो पायलट में. आगे बात समझ में? हाँ सर, तो ठीक है. मैं बस तो एरो की बात कर रहा हूँ सर, जो हमने डायग्राम में एरो की बात, ताकि डायग्राम गलत ना हो जाए इसलिए पूछ रहा हूँ सर, बाकी तो समझ में आएगा. ओके, एरो बेसिकली इट इज दैट, बेसिकली सब जॉइंट है और तो कुछ नहीं है. इट इज ऑल जॉइंट हेयर. तो बेसिकली मैकेनिकल फीडबैक यहाँ जा रही है, यहाँ जा रही है. इट इज ऑल सेम, नो प्रॉब्लम. दिस इज ओके. ओके You can also make it. It won't harm you if you make it like this. Mechanical feedback to R indicator, R indicator to here. That also you can do. No issue. Okay, sir. Understood. Thank you. Yeah. All done? Yes. Anyone still completing, still doing the diagram? तुम लोगों का हो गया तो बताइए. सबका हो गया या कोई बना रहा है अभी? बना लिया सब लोग बना लिया. All right, so then we sign off. Bye-bye, all of you. 5-7 minute upar bhi ho gaya, but that's okay. Bye-bye then. Have a nice weekend, all of you. Chalo, theek hai, signing off. Thank you, buddy. Thank you. Bye, sir. स्क्रीन मेरी लाल हो गई है, स्क्रीन मेरी लाल हो गई, दिल से भर गया. चलो, वेरी हैप्पी, गुड. चलो, बाय बाय, टेक केयर, गो एंजॉय योर इवनिंग, जाओ मस्ती करो. बाय बाय.